तो हेलो गाइस, कैसे हो आप? आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में आने वाले साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। बहुत ही इजी ट्रिक बताने वाला हूं, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सब कुछ समझाऊंगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक देखना है। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे और इस वीडियो को देखने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो वीडियो को प्यारा सा लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। और अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो कमेंट बॉक्स में मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर दे दिया, तो वहाँ से आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि साउंड प्रॉब्लम आता क्यों है। देखो गाइस, जब भी आपके फ़ोन में कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आता है, अगर आप उसको अपडेट नहीं करते हो तो आपके फ़ोन से आवाज़ आना बंद हो जाती है। या फिर कभी कभी क्या होता है, कभी कभी आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लेते हो तो अपडेट करने के बाद आपके फ़ोन से आवाज़ आना बंद हो जाती है। तो इन सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आज मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन में और जानते हैं कि कैसे हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो चलिए कैसे स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको दो ट्रिक बताने वाला हूँ। अगर पहले ट्रिक से आपकी साउंड प्रॉब्लम ठीक हो जाती है तो फिर सही है, वरना जो दूसरी ट्रिक है ना, उससे आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, बट यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नाम का ऑप्शन ढूंढ लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, मेरे में ऐप्स नाम से ऑप्शन है। अगर आपके सामने एप्लीकेशन नाम से ऑप्शन आ रहा है तो आप उस पर भी जा सकते हो। आपको ऐप्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन है, तो आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर 3 डॉट दिख रहा होगा, तो इस पर क्लिक करके आप शो ऑल ऐप्स पर क्लिक कर देना। इससे क्या होगा, आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है, सिस्टम ऐप और इंस्टॉल वाले ऐप, ठीक है, तो वो सभी यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढना है जिसका नाम होगा साउंड। अगर आपके पास सर्च का ऑप्शन आ रहा है तो आप सर्च कर सकते हो, वरना आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके आप यहाँ से ढूंढ लेना, आपको सिंपली वो ऑप्शन कहीं ना कहीं मिल जाएगा। तो यहाँ से मैं साउंड सर्च करता हूँ। तो साउंड सर्च करने के बाद जो साउंड का सिस्टम एप्लीकेशन है वो यहाँ पर आ जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर चेस करना है। उसके बाद दोबारा से क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, आपको ओके करना है। इतना करो कि पहली ट्रिक आपकी जो है हो चुकी है। अब आप अपने मोबाइल का साउंड चेक करो, हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। और अगर अब भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है तो चलिए चलते हैं दूसरी ट्रिक की ओर। इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है, और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है एयरफोन मोड ऑफ। काफ़ी सारे फेक एप्लीकेशंस आ जाएंगे, बट आपको किसी के साथ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, किसी को भी डाउनलोड नहीं करना है। मैं सिंपली यहाँ पर दिखा रहा हूँ आपको, ये वाले एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। इसको डाउनलोड करने के बाद आप जैसे ही ओपन करोगे, यहाँ पर आपके सामने परमिशंस आएगी, आपको अलाउ करना है। अब गाइस देखो, आपका जो एप्लीकेशन है वो ऑन हो चुका है, तो यहाँ पर आपको लेट्स स्टार्ट पे क्लिक करना है। इतना करोगे आपके सामने फिर परमिशन आएगी, ठीक है। आपके सामने जितना भी परमिशन आया आपको सबको अलाउ कर देना है, ठीक है। अब देखो, यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे, मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। देखो, यहाँ पर एक ईयरफोन का ऑप्शन दिख रहा है जो ब्लैक पे है, और एक दिख रहा है आपको स्पीकर का ऑप्शन, ठीक है। तो अभी आपका जो फ़ोन है वो स्पीकर मोड में चला गया है, इसलिए आपका जो साउंड है ना वो नहीं आ रहा है। तो फ़ोन को साउंड मोड में लाने के लिए आपको क्या करना है, साउंड पे कर देना है। इतना करने के बाद आप देख सकते हो जो स्पीकर का जो ऑप्शन है वो ब्लैक हो चुका है, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट। तो इससे आपका जो फ़ोन है वो वापस से साउंड मोड में आ चुका है। अब आप अपने फ़ोन का साउंड को चेक करो, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अब आपकी जो प्रॉब्लम है ना वो सॉल्व हो चुकी होगी। तो गाइस, अगर इस वीडियो को देखने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना, और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब अभी कर दो, ठीक है, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो गाइस बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।